प्रिय लोगों, आप लोग सबको योगा नटराजन का प्रणाम है। आज के दिन अपना अमुक अमुक बच्चों से लेके बड़े तक विशिंग प्रॉब्लम होता है, यानी अपना सांस लेने में छोड़ने में तकलीफ रहेगा। उन लोगों के लिए देख लीजिए, एक क्या है, इसको शॉर्ट ब्रीथ इन ब्रीथ आउट बोलते हैं। એટલે अपना सांस को लेने का तरत छोड़ने का, सांस लेने का तरत छोड़ने का, इसको शॉर्ट ब्रीथ इन ब्रीथ आउट बोलते। इससे क्या होता है, अपना फेफड़े ये सब क्लियर होने से, सब डस्ट बाहर होने से, कचरा बाहर निकलने से अपने की ब्रीथिंग प्रॉब्लम ठीक तरह अच्छी तरह अच्छा हो जाता है। देख लीजिए, ऐसा रख लीजिए, रख के थोड़ा तैयार हो जाइए, रिलैक्स कर लीजिए। ये अपने करते एक सांस ले रहा हूँ, यानी ब्रीथ ले रहा हूँ, यानी पहले 10-10 कीजिएगा, अब 20-20 एकदम सलंग करेंगे ना, स्पीड कम हो जाएगा, स्लो हो जाएगा। इसके लिए 10 कीजिएगा, बाद में ऐसा कर लीजिए। उसके बाद 10 सेकेंड आराम कीजिएगा। उसके बाद यानी आपको रोज के कम से कम 30 तो करने का, 10-10 करके 3 बार 30 कीजिएगा, मतलब 60 करना चाहिए आपको। पहले 10-10 करके एक पहला दिन 30 कीजिएगा, दूसरा दिन 30 कीजिएगा, फिर बढ़ाएंगे, फिर बढ़ा लीजिए। तो ऐसा रख लिया, एक सांस ले रहा हूँ, ऐसा थोड़ा आराम करके थोड़ा पानी ले थोड़ा सा पानी ले लीजिए। थोड़ा सा पानी, अब अपने 20 कर दिया और एक 10 करेंगे। अब 40, 50, 60 भी कर सकते, आपको 10-10 करके कीजिएगा थोड़ा। अब सलंग 30, 60, 50 करेंगे ना, स्लो हो जाएगा अपने, ये ब्रीथ इन ब्रीथ स्लो हो जाएगा, उसमें थोड़ा फायदा कम मिलता है। आप 10-10 करेंगे, रिलैक्स करके करेंगे, पहला करदा अच्छा करेंगे, बहुत अपने को फायदा मिलेंगे। इसके 10-10 कीजिएगा। तीसरा बार करता हूँ, तैयार हो रहा हूँ, तैयार हो गया, ब्रीथ ले रहा हूँ, ऐसा कर लीजिए। बाद में ऐसा करके पूरा कर लीजिएगा। धन्यवाद, प्रणाम। मेरे वीडियो पे बहुत से लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है, उन लोगों के लिए धन्यवाद, प्रणाम है। जिन्होंने अभी बाकी एक बार सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिएगा और सबको शेयर कीजिएगा। सब लोग देखेंगे, करेंगे, सबके लिए आनंद मिलेगा, संतोष मिलेगा। धन्यवाद, प्रणाम।